वॉशिंग मशीन का ये गियर बॉक्स है जिसमें सापट है। इसमें कई प्रकार की आती है। तो हमारे पास ये गियर बॉक्स है। इसमें देखो ये इस प्रकार की सापट है, जो चौस सापट है। इसको ये एकदम चपटी सापट है। इसमें ये गियर बॉक्स है जो वॉशिंग मशीन में लगता है। और एक है जो ये इस प्रकार का है। इसमें जो इसकी सापट है ये गोल आकार में है और इसमें ये अलग अलग दिया हुआ है खांचा। ये देखो ये इसमें गोल है और उसमें जो है वो है चपटी। अलग अलग तरह का गियर बॉक्स है।